हेलो व्यूवर्स, खुशामदीद आपके अपने चैनल सब कुछ जानो पे। आज हम बात करेंगे कि हम आखिर खांसते क्यों हैं। खांसी हमारे लंग्स का डिफेंस मैकेनिज्म है। जब कभी कोई लिक्विड या फिर सॉलिड पार्टिकल हमारी सांस की नाली में दाखिल होता है तो ये डिफेंस मैकेनिज्म हरकत में आता है और हमारे दिमाग को सिग्नल भेजता है। हमारा दिमाग ये सिग्नल मिलते ही रिएक्ट करता है और पेट और सीने के मसल्स बहुत तेज रफ्तार से कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। इस अमल से हमारे लंग्स में पहले से मौजूद हवा बहुत तेजी से बाहर निकलती है और अपने साथ ही लंग्स और विंड पाइप की सफाई कर देती है। इस खांसी के अमल से सिर्फ हम ही फायदा नहीं उठाते बल्कि जानवर भी मुस्तफीद होते हैं। अगर आज कुछ सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को लाइक, दोस्तों से शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगली वीडियो तक के लिए इजाजत।